हाँ हम लोग आए हैं खजराना मंदिर। यहाँ अंदर बड़े से संकट है लेकिन भीड़ बहुत है। अंदर चलेगा ना? बहुत भीड़ है। हम लोग आए खजराना मंदिर और यहाँ पे थोड़ी देर गुजारेंगे और फिर हम लोग चले जाएंगे। यहाँ पे हर जगह बहुत सारे देवी देवता विराजमान हैं, काफ़ी प्रसिद्ध है इंदौर में। खैर हमें क्या, हम तो इधर उधर घूमेंगे। इधर मंदिर है बहुत सारी, छोटी छोटी हर जगह मंदिर है, लेकिन लोग भीड़ लगा के मेन जो खजराना गणेश जी का मंदिर है बीच में, वहीं पे जाते हैं, वहीं पे चढ़ाते हैं। लेकिन अक्सर छोटी छोटी और मंदिर, विष्णु जी की, और ये यहाँ पे हनुमान जी की है, राम जी की है, मतलब सभी हमारे जितने भी भगवान। और ये एक चिमनी टाइप का यहाँ पे दिया विया बहुत सारी लगी हुई है और काफ़ी अच्छा माहौल है यहाँ पे। शाम है लेकिन पता नहीं चल रहा शाम है, बढ़िया भीड़ भाड़ है। और तो और यहाँ पे एक वाटर का झरना भी लगा हुआ है और ये भी मंदिर। अभी दर्शन वर्शन हो गए और जो फोटो वोटो खिंचाने थे वो भी खिंचा लिया है। अब हम जा रहे हैं बाहर। ये है कुछ यह जगह है ये काफ़ी अच्छा है। हेलो गाइस। तो अब हम काली मंदिर आ चुके हैं और एक समस्या आ गई है। मेरा चप्पल गुम गया खजराना में, शायद कोई उठा ले गया। मतलब मैंने अलग अलग उतारा था, फिर भी उठा ले गए गरीब। तो गाइस हम लोग काली मंदिर आए हैं और वो बंदा फ़ोटो खिंचाने के लिए तत्पर है, तो खींच देंगे फ़ोटो। अब सारी प्रॉब्लम के बाद तो हम लोग आ चुके हैं अपना लैपटॉप लेंगे। ये HP पे लैपटॉप पे लेके जाएंगे। हम लोगों ने ले लिया है लैपटॉप, अब जा रहे हैं घर। और अब देखते हैं क्या होता है। आज का दिन तो बहुत ही बेकार रहा। स्लीपर भी चोरी वोरी हो गई, स्लीपर भी खरीदा, लैपटॉप भी बनवाया, उसमें भी थोड़ा बहुत खर्चा आ गया। काफ़ी ज़्यादा दिन बेकार था, लेकिन चलो कोई बात नहीं, होता है ऊंच नीच। तो फाइनली घर पहुंचने वाले हैं। टाइम हो गए 11, खाना पीना खा के। और आज का दिन तो काबिल तारीफ। नवा नवा कूलर बार, नवा नवा हवा उड़ाओ। आराम से डालो। सस्तीना इंद्र। अभी कैसे बोलते वाले? बकचोदी मत कर लौड़े, आराम से डाल। ये कौन सी बात होती बहुत बड़ी कि बकचोदी मादर चोद? फिर मादर चोद कहाँ से डाल रहे हो बेबी? यहाँ से पानी कैसे आ रहा है? कौन सी इंजीनियरिंग है ये? अभी बहुत पानी लगेगा भी आप, इसलिए बोला था खोला रहने दे, कूलर में डाल देते बट बाल्टी से बड़बड़ाए। पता है क्या करते हैं तो बड़ा बड़ा के डाल